2 वर्षरू कम पिलांकु दियनी कफ सिरप शिशुंकु घातक साजिपारे काश औषध हठात अकामी हो जाउछि कुनी पिलांक किडनी। कफ सिरप खाई मध्य प्रदेश और राजस्थान रे 11 शिशुंक मृत्यु घटना को नहीं सारा देश में हईचई। थंडा काश और ज्वर पाई कोल्ड ड्रिप एवं नेक्स्ट्रो डीएस नामक कंपानी कफ सिरप दियाजिबारु शिशु मानकर मृत्यु घटिथिबा संगीन अभियोग आसिबा परे एबे उभय राज्य रे एहाकु ब्यान करा जायछि। कारण सेथिरे थिबा डायथिलिन ग्लाइकल शिशुंक किडनी उपरे सीधा प्रभाव पकाउछि, जहाकु नै केंद्र स्वास्थ्य मंत्रालय भी तत्काल सबु राज्यंक पई जारी करिछि एडवाइजरी। स्वास्थ्य सेवा महानिर्देशक कहिसंती 2 वर्षरू कम बयसर पिलांकु काश एवं थंडा औषध आदौ देवा उचित नुहे। 5 वर्षरू कम वयस्क शिशुंक क्षेत्र में भी एभली औषध ग्रहणीय नुहे। तेबे केन्द्रर ए एडवाइजरी परे ओडिशा रे छनका। राजस्थान और मध्य प्रदेश रे ब्यान कफ सिरप ओडिशा को आसीनी तो जदि आसीछि केउठी बिक्री हेउछि। राज्य ड्रग्स कंट्रोलर सूचना अनुसार व्यवहार अनुपयुक्त उक्त मेडिसिन कर्णाटक कांचीपुरम रु सप्लाई होइथिला। राजस्थान पुडुचेरी और मध्य प्रदेश सह ओडिशा को भी किछि आसीछि। तेबे मात्र 130 यूनिट कफ सिरप केवल बरगड़ जिला को आसीथिबारु एहाकु वितरण करा जायनी। मात्र 130 नंबर ऑफ कप सिरप आसीथिला दैट टू ओडिसा रे वेस्टर्न ओडिसा रे बरगड़ को, किंतु काहा को दिया हेनी आ होलसेल लेवल रे ही आमे तांको फ्रीज कर देछु। बाकी सैम्पलिंग मध्य हेछि ताको हमें वेट करिछु तापरे जे कि हमें किछि कहि परबो। तेबे एठी प्रश्न डाक्टर माने आउ शिशुंक पई चिठारे कफ सिरप लेखिबे तो, जेहेतु यह एक आलर्जी जनित रोग और अति सहजरे शिशुंक आक्रांत करे, तेणु दैनिक डाक्तरंक पाखरे हजार हजार संख्यारे भिड़ लागे। एणे कैपिटल हॉस्पिटल शिशु रोग विभाग मुख्य कहिसंती साधारणतः 2 वर्षरू कम बयसर पिलांकु कफ सिरप दियाजिबा कथा नुहे। केवल अति आवश्यक थिले डाक्तरंक परामर्श अनुजाई दिया जाई पारिबो। जेहेतु केंद्र सरकारंक एडवाइजरी आसीछि तेणु ताकु आमे पालन करूछु। तेणे वरिष्ठ स्वास्थ्य विशेषज्ञ मत 2टी राज्य रे शिशु मृत्यु पई डायथिलिन ग्लाइकल और एथिलिन ग्लाइकल थिबा कफ सिरप को दायी करा जाउछि। जेहेतु एथिरे अपमिश्रण और संक्रमणर अधिक आशंका थाए, तेणु एहा शिशु मानक किडनी और स्नायुगत समस्या सृष्टि करे। तेणु कफ सिरप किनिबा पूर्वरु डाक्तरंक परामर्श जरूरी। सेही कंपोजिशन रे हमर इठी गवर्नमेंट सप्लाई किछि नाही। मार्केट रे गोटे दिटा मिलुछि, किंतु हमर डाक्टर माने सब कॉन्शियस कहीं सेमती प्रेस्क्राइब करंतिनी। पर्टिकुलर 2 वर्ष तक तो मोटे नुह, 5 वर्ष तक देखिकी अलग कंपोजिशन दे हुए, किंतु से जोटा डेक्सोमेथासोन सेटा डेंजर जिनसटा। बेले बेले गोटे रासायनिक द्रव्य थाए जोटा होला डाइथिलिन ग्लाइकल और इथिलिन ग्लाइकल, जोटा बेले बेले कंटामिनेट हो जाए। तेणु सेटा जदि कंटामिनेट हो गला ताले दैट इज न्यूरोटॉक्सिक एंड दैट इज नेफ्रोटॉक्सिक। तो नेफ्रोटॉक्सिक अर्थ आस्ते आस्ते किडनी खराब करके किडनी डैमेज करके ताकू पिला को मारी दिए। जेते बेले आपण छोट पिला हो बड़ पिला हो कफ सिरप किणुचंती, व्हाई नॉट यू विल कंसल्ट ए डॉक्टर। जेहेतु मध्य प्रदेश और राजस्थान रे शिशुंक पई घातक साजिथिबा कफ सिरप ओडिशा रे उपलब्ध हेउनाही, तेणु यह राज्यवासींक पई आश्वस्ति आनिछि। भुवनेश्वररू रश्मिरंजन दास और अर्चना शतपथींक सह कटकरू विश्वजित आचार्य, ओटीवी।